अक्सर आपने फिल्मों में कई सारे साउंड इफेक्ट देखे होंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं एक्शन मूवीज में होने वाले साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं? आइए जानते हैं। आपने फिल्मों में अक्सर स्लैपिंग के सीन देखे होंगे, जिसे एक फॉली आर्टिस्ट दो चप्पल को एक दूसरे को मारकर कुछ इस तरह की आवाज बनाते हैं। वैसे ही कबूतर उड़ने की साउंड इफेक्ट को इन फॉली आर्टिस्ट इस तरह बनाते हैं।